अगर तुम व्हाइट सॉस सुन सुन के थक गए हो, then make this cheesy tomato pasta with me. I mean, खुद देखो, ऐसा चीज पुल हो तो किसको दिल नहीं करेगा बनाने का. Let's go. So first of all हमें garlicky tomato sauce रेडी करेंगे. गार्लिक को हल्का फुल्का सा सॉटे करना है and then add your tomato paste. And here comes very basic spices, salt, pepper, Italian seasoning, chili flakes आपकी अपनी preference है and also some white pepper. मीडियम फ्लेम के ऊपर अच्छे से इसको कुक करो and add some pasta water. And that's it. उसके बाद डालो अपना फेवरेट काइंड ऑफ पास्ता. Here I have used long macaroni. फिर अपनी फेवरेट बेकिंग डिश निकालो और इसके टॉप को चीज से भर दो. मैं यूज करूंगी अपनी फेवरेट पिज्जा चीज बाय टाजो फूड्स. इसमें मोज़रेला और चेडर दोनों होती है. Do read the caption, save it and make it. Bye bye.